चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि व्हाट्सएप के अलग अलग नंबर पर अलग अलग रिंगटोन कैसे लगाएं। जैसे कि कोई एक नंबर से फ़ोन करे तो उस पर एक अलग ही रिंगटोन बजना चाहिए और दूसरे नंबर से कॉल आए तो उस पर अलग ही रिंगटोन बजना चाहिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि कैसे सेव करें। तो सिंपली आप जिस नंबर पर रिंगटोन सेव करना चाहते हैं उसके फ़ोटो पर क्लिक करें और उस पर क्लिक करने के बाद आपको एक यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करें और इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कस्टम नोटिफिकेशन। सिंपली आप इस पर क्लिक करें और इस पर क्लिक करने के बाद यूज कस्टम नोटिफिकेशन को ऑन कर दे और उसके बाद आप नीचे आ जाए और नीचे आपको कॉल नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा जहां पर दो ऑप्शन रहेगा, रिंगटोन और वाइब्रेशन। अब सिंपली आप रिंगटोन पर क्लिक करें और रिंगटोन पर क्लिक करने के बाद सेलेक्ट साउंड, आप जिस भी गाने को चाहते हैं कि इस नंबर पर बजना चाहिए सिंपली आप उस गाने को सेलेक्ट कीजिए और उस गाने को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद आपके इस नंबर से फ़ोन आएगा तो आपके मोबाइल में यही रिंगटोन बजेगा। सिंपली आप बैक आ जाइए और दूसरे नंबर पर सेम टू सेम प्रोसेस कीजिए। इस पर क्लिक करें और यहाँ से कस्टम नोटिफिकेशन पर क्लिक करें। आपके मोबाइल में ये ऑफ रहेगा, सिंपली आप इसे ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद नीचे आ जाए और नीचे आने के बाद रिंगटोन पर क्लिक करें और यहाँ से कोई अलग रिंगटोन सेलेक्ट कर ले और यहाँ से नेक्स्ट कर दे। इसी तरह आप टोटल नंबर पे अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हैं और अलग अलग रिंगटोन बजेगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।